एक बार में दोनों पिकअप। खुले वाले में डलना था ये, इस वाले में डलता है नहीं, ज़्यादा माल कट गया। बनाता ना तू, बनाता बननी है। ठीक है। माल कट रहा है, तो हैंडल यूज कर लो, दाब कम कर लो। इस मशीन को खरीदने के लिए दिए गए नंबर पे आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।